ग्रीन आई एम विजिबल, हेलो, सॉरी। माय स्क्रीन इज विजिबल, यस चार्म, योर स्क्रीन इज विजिबल, आई एम विजिबल, योर नेट इज अगेन गोइंग बैक एंड फोर्थ। अरे यार वी आर ऑल्सो लाइव ऑन फेसबुक। अच्छा, ओके, स्टार्ट हो गया क्या? AM sharp, is that okay, Charmi? Yes. हेलो, should we take people in, Charmi? Yes, okay, great. Good morning all of you. Good morning, Jigisha. Good morning, Nimisha, Darshini, Arya. Good morning. Good morning. Great to see you all on time. Very, very happy to see you on time. So welcome to the second part of Children and Money.
we are very excited to bring you this session. Good morning, Darshini, once again. Yes, thank you. So we are waiting for a lot of people to come in, like last time, till we come in, till everyone is there in the meeting room. I just want to ask all of you, kitne logon ne homework kiya? Have you tried doing the homework we gave you? Okay, Arya, oh, yes, okay, great. Anyone, I mean, except Arya, who all has tried doing the homework? Who is logged in as Tushar Pawar? Can I know your name, please? Guvi. Hi. Did you try doing the homework? Yes. So what did you do? Yes, Guvi? You said that you sent the mail, but I didn't receive your mail only. Oh, I'm so sorry. Probably we didn't have your email address. So you can tell us if you're okay in 2 minutes or 1 minute. What did you try and do? Movie, can you hear me? Okay, I think she's having some technical problems. Okay. Hello? By the way, am I audible? Can all of you hear me? If you can say, I mean, if you can hear me, just type yes in the chat box. Okay, thank you, Arya. Everyone else, you can hear me, right? Jigisha, can you hear me? Okay, Nimisha. Okay, thank you so much. Hi, Arya. Okay, great. So, okay, great. Thank you, Jigisha. Thank you for the confirmation. So, for those of you who are new, me and my team at Money Matters, we are trying to help you teach what money is. In the first episode of this webinar, we helped you understand how money started, you know, how did this concept of money start. पहले हम सब लोग एक्सचेंज करते थे थिंग्स. समवन वांटेड राइस, समवन वांटेड वेजिटेबल्स. दे यूज्ड टू गो टू द वेजिटेबल गाय, गिव देम राइस एंड दे यूज्ड टू गिव देम वेजिटेबल्स. एंड फ्रॉम देयर पीपल स्टार्टेड एक्सचेंजिंग गोल्ड. एंड फ्रॉम गोल्ड केम पेपर करेंसी. एंड फ्रॉम पेपर करेंसी नाउ एवरीथिंग इज गॉन इलेक्ट्रॉनिक. यू कैन डू ट्रांजैक्शंस ऑन योर डेबिट कार्ड, योर क्रेडिट कार्ड और द अदर ऑप्शंस दैट आर अवेलेबल ऑनलाइन. सो एज चिल्ड्रन I wanted you to get accustomed or have that awareness about money. So that's why it's very important to know how your parents are making money. So the idea was to give you a assignment, a small exercise as to how you can make money. What are the ideas that will be required to make money? And then how will you budget that money? We did a fantastic exercise of budgeting, where all of you got a chance to plan for a weekend trip with your parents. Okay. So for the next part of the presentation, and you will have a lot of learning today, I would like to again call upon Charmi, who will take the presentation from here. Charmi, welcome. Good morning. Thank you, sir. Good morning. Thank you. Good morning, everyone. So great to see you all. Am I audible morning. Properly? Morning. Yes. ओके, थैंक यू सो मच. एंड आर्या, आपने किया था ना, आपने एक्टिविटी किया, व्हाट वाज योर एक्सपीरियंस? ओके, सो आई डिड माय एक्टिविटी एंड आई हैड डन फ्यू अदर थिंग्स एज वेल एक्सेप्ट बॉटल पेंटिंग. एंड इट इज वेरी हार्ड वर्क एंड आई रियलाइज हाउ हार्ड माय पेरेंट्स वर्क. एंड आई अर्न money and I was talking to my father about investing money. Oh my god, amazing. Great. So jisne nahi kiye, okay, Groovy, Jigisha Patil, aap log karoge, next week mein main aapko puchungi. Done.
तो वी स्टार्ट विथ टुडे वेबिनार। लास्ट हम लोग ने कहाँ पे एंड किया था याद है किसी को? कुछ इन्वेस्टमेंट सेविंग का बात किया था याद है किसी को? यस। ओ माय गॉड सब भूल गए। वो क्या रिव्यू क्विक रिक। ठीक है, तो हम लोग ने बात किया था कि इन्वेस्टमेंट एंड सेविंग का क्या डिफरेंस है, वो हम लोग आज अभी वापस समझेंगे। ठीक है, सो दिस इज अ रूल, एक फॉर्मूला है। ठीक है, ये हम हमारे पेरेंट्स यूज करते हैं, सब लोग यूज करते हैं, और आप लोग मुझे बताना कि ये राइट है कि रॉन्ग है। दिस इज बेसिकली इनकम माइनस एक्सपेंसेस इज इक्वल टू सेविंग। मतलब कि आपने पैसा कमाया, इनकम जो अर्न की, इनकम मतलब क्या, पैसे कमाए उसमें से आपने खर्चा किया, मतलब कि आपने कुछ फीस पे किया रहेगा या फिर घूमने गए, जो भी है वो सब एक्सपेंसेस खर्चा निकाल दिया। उसके बाद जो पैसा बचता है आपको सेव करना चाहिए। ये हमको सब बोलेगे, आप बड़े हो गए, आपको पेरेंट्स बोलेंगे, हमारे पेरेंट्स भी यही करते हैं। इज इट राइट और रॉन्ग? अग्री करते हो आपकी ये करना चाहिए? इज दिस गुड थिंग टू डू? डू यू अग्री? यस नो? हाउ मेनी ऑफ यू अग्री कि हम लोग को पहले कमाना चाहिए, फिर उसमें से थोड़े एक्सपेंसेस निकाल दिए, उसके बाद जो बचा वो सेव करना चाहिए? आई अग्री। निमिषा डू यू अग्री? ध्रुवी हाँ अमेजिंग। ध्रुवी डू यू अग्री? बट आई से आई डिसअग्री, ऐसा नहीं करना चाहिए, मुझे लगता है ये गलत है। ओके आई विल टेल द रीजन। जस्ट टेल कि आपके गोल्स क्या है। एनीथिंग, इट कैन बी एनीथिंग। आप बाई कर रहे हैं आफ्टर अ ईयर, बेसिकली सपोज गोल है कि मुझे गिटार बाई करना है 1 साल के बाद। ठीक है, वैसे तो आपका क्या गोल है? एनी, इट कैन बी एनीथिंग। आप कहीं घूमने जाना हो, कुछ बाई करना हो, या फिर आउट ऑफ स्टडी करने जाना हो, कुछ भी, इट कैन बी एनीथिंग। व्हाट इज योर गोल? ध्रुवी आप बताएं आपका गोल है, व्हाट यू वांट टू डू आफ्टर 1 ईयर और 2 ईयर? अगर सॉरी आई नॉट हियर यू। आई वांट टू बी अ आर्टिस्ट। ओ अमेजिंग। आर्या व्हाट इज योर गोल? माय गोल इज टू बिकम अ मेकअप आर्टिस्ट। अमेजिंग। सुनील नायर आपका गोल क्या है? निमिषा कम ऑन कम ऑन, इट कैन बी एनीथिंग, एज स्मॉल एज बाइंग अ फोन एंड एज बिग एज बाइंग अ हाउस, एनीथिंग, इट कैन बी एनीथिंग। व्हाट इज योर गोल? ठीक है, तो बेसिकली अभी मेरा गोल है कि सपोज मुझे गिटार लेना है, एकदम छोटा सा गोल है, करेक्ट? अभी मेरे पास 10,000 रुपीज है, ओके, एंड दैट गिटार इज राइट नाउ ऑफ 11,000 रुपीज। ठीक है, और जब 1 साल पहले मुझे गिटार लेना था तभी वो 9,000 का था, तो देर इज अ चांस कि जो 10,000 का गिटार है वो आगे जाके 11,000 का हो सकता है, 12,000 का हो सकता है। महंगाई बढ़ती है, ये तो सबको पता है, महंगाई बढ़ती है। जो 12 रुपए का वड़ा पाव था वो 20 रुपए का हुआ, फिर कोई भी चीज जो पहले सस्ती थी वो महंगी होती है। वैसे ही जो गिटार मुझे अभी लेना है, जो अभी 11,000 का है, जो मुझे 1 साल के बाद लेना है, दैट कैन बी ऑफ 12,000 रुपीज, बट इन माई पॉकेट राइट नाउ आई ओनली हैव 10,000, करेक्ट? वेरी सॉरी। तो मेरे पास अभी 10,000 रुपए है, तो अगर मैं 1 साल के बाद वो 10,000 रुपए लेके जाती हूँ, तो मैं अगर शॉप वाले को बोलती हूँ कि यार मुझे गिटार दे दो, मेरे पास 10,000 है, तो गिटार वाला क्या बोलेगा? मैडम जी आप प्लीज जाइए बाहर और 2,000 लेके आइए, क्योंकि गिटार अभी 12,000 का, तो आप और 2,000 लेके आइए, बाद में मैं दूंगा। ठीक है, करेक्ट? तो बेसिकली सेविंग में क्या होता है, 10,000 मेरे 10,000 ही रहेंगे, पर इन्वेस्टमेंट में क्या होगा कि अगर मैं वो 10,000 इन्वेस्ट कर देती हूँ कहीं पे, तो वो 10,000 12,000 बन सकते हैं कभी। जो मेरा गोल है गिटार लेने का, वो मैं सिक्योर कर रही हूँ, कहीं पे इन्वेस्ट कर रही हूँ। वो 10,000 अगर 11,000 12,000 हो जाए, तो मैं 1 साल के बाद वो पैसा निकाल के गिटार ले सकती हूँ, मेरे गोल अकम्प्लिश कर सकती हूँ। अगर आपको मेकअप आर्टिस्ट बनना है, तो उसके लिए आपको मेकअप के लिए बहुत सारे क्रीम फाउंडेशन वो पूरा किट लेना रहता है, तो दैट इज एक्सपेंसिव, राइट? उसकी ट्रेनिंग लेनी पड़ेगी, वो ट्रेनिंग जो लेनी है वो सब, अभी सपोज 10,000 में कोई ट्रेनिंग दे रहा आपको, तो आगे जाकर उसकी फीस बढ़ गई, करेक्ट? तो ये जो गोल्स है, जो महंगाई है वो धीरे धीरे बढ़ती है,
राइट, तो हम लोग के भी पैसे साथ में प्रूव होने चाहिए. अगर महंगाई बढ़ रही है, अगर चीजें एक्सपेंसिव हो रही है, तो हमारे भी पैसे ग्रो होने चाहिए. तो इसके लिए द गोल्डन फॉर्मूला, गोल्डन गोल्डन फंडा आपको चाहिए तो एक पेपर में लिख दीजिए, या फिर आपको आपके पेरेंट्स को सिखाना. अगर वो लोग पहला वाला फॉर्मूला यूज कर रहे हैं तो बोलना ये गलत है. व्हाट यू नीड टू डू, आपके पास पैसा आया, इनकम आई, उसमें से आपने पैसा निकाला, उसको इन्वेस्ट किया. इन्वेस्ट क्यों करेंगे, क्योंकि यू हैव सम गोल्स, सो यू वांट टू अचीव दोस गोल्स. उसके लिए उसको आपने सिक्योर कर लिया पहले, तो कि ये जो मुझे बनना है, मुझे जो करना है, मुझे जो चाहिए, उसके लिए मैं पहले इन्वेस्ट कर देती हूँ. ठीक है, तो वो तो सिक्योर हो गया, मतलब ये आपको मिलेगा, ये आपका गोल सिक्योर हो गया. उसके बाद जो पैसा बचता है एक्सपेंसिव, मतलब कि खर्चा कर सकते हो आप. आपने पहले उनके खर्चे कर दिए, जैसे फीस पे कर दी, फिर बुक्स खरीदनी थी बुक्स खरीद ली. उसके बाद जो थोड़ा पैसा बचता है उसको फिर आप जाओ मजे करो, मूवी देख लिए एक आध, वो सब कर सकते हो. बट व्हाट इज आवर प्रायोरिटी, जैसे ही पैसे आएंगे सबसे पहले हम लोग क्या करेंगे, इन्वेस्ट करेंगे. क्यों इन्वेस्ट करेंगे, बिकॉज हमारे कुछ गोल्स है जो हमको अचीव करना है. तो आर मनी शुड ग्रो, करेक्ट. इसके लिए पहले इन्वेस्ट किया. साइड इज नॉट चेंजिंग, यू आर स्टिल ऑन द फर्स्ट स्लाइड. इज दिस विजिबल नाउ? आई कांट सी द स्लाइड नाउ. इट्स विजिबल. ओके सॉरी. सो बेसिकली फर्स्ट आपने पैसे अर्न किए, बाद में उसमें से इन्वेस्ट किया, बाद में जो पैसा बचता है दैट यू कैन स्पेंड. सो दिस इज द गोल्डन फॉर्मूला. तो अभी आप पापा मम्मी को पूछना कि व्हाट डू वी डू. अगर वो बोलते हैं कि हम लोग पहले पैसे आते हैं, फिर उसमें से सब खर्चा निकाल के हम सेव करते, तो उनको बोलना गलत, ये नहीं करना है. अब से हम इनकम जो पैसे आएंगे पहले इन्वेस्ट करेंगे एंड देन वी विल स्पेंड. ओके नाउ डू यू अग्री दिस इज राइट थिंग? यस नो, यू अग्री विद दिस? और पहले का जो फॉर्मूला तो अग्री करते हो? ध्रुवी अग्रीज, नहीं अग्रीज, अमेजिंग, ग्रेट ग्रेट ग्रेट. ठीक है, मैं इतना बोल रही हूँ इन्वेस्ट करो. इज माई स्लाइड चेंज्ड? स्लाइड दिख रही है? व्हाट इज इन्वेस्टिंग? नो नो. नाउ Now visible? No. We can still see investment. Income minus investment is equal to saving. That's the slide we see. Can you stop share and do it again? Okay, I'll try. Is it visible now? Wait a minute. It's... No, it's not visible. Not yet visible. One second. Give me 1 minute. Is it visible now? No. Oh my God. Come here, Andrea. Is it visible now? Yes, it is visible. Charmi, मुझे बताओ, मैं आपका स्लाइड शेयर कर रहा हूँ, so you can. Okay, one second. What do you see on your Charmi? Can you see the slide that I am sharing on your screen? No, actually, I cannot see. Oh, one second, I'll just reload my page and I'll try again. Stop share. Sorry for this, guys, but just be patient. We're trying to figure out this problem. Gautam, the screen was visible earlier.
I could see it. Yeah, yeah. Yeah, good morning, Vineet. Yeah. Yeah. I was doing the share. Basically, Charmi is at a different location. I'm at a different location. We'll just see if just to let you know that it was visible. That's it. Thanks, man. Thanks. Yeah. Charmi, are you there? Oh, I'll try one more time to share my screen. One second, please. We can see you now. We can see the screen now. Yes. Continue, Charmi. Continue. You can see your screen. Abhi proper dikh rahi hai, ma'am. Sorry guys, just be a little more patient. We're trying to sort this problem. Is it visible now? Yes. Yes. Can you all see me and hear me properly? Yes, yes. We can definitely hear you properly. Okay, I am very sorry. What are the glitches? Okay. Very sorry. So we'll continue. Back to the topic. Yes, please. Yes? Okay. So what is investing? Kisi ko pata hai? What is investing? Unmute karke bolo. What is investing? Arey basic kuch bhi bol sakte ho. It's okay. Thoda jo bhi pata hai. What is investing? Come on. Whatever comes to your mind. Investing. Investing means we have money which we invest for growth of the money. Wow. Okay. Nice. Anyone else wants to try what is investing according to them? After investing, after some years in future, we get more money. It increases. Bas, Charmi ho gaya kaam. Amazing. Bol diya apne. Mera kaam to apne kar diya. Samjha diya pura investing. Okay, fine. So Warren Buffett says, abhi kaun hai pata hai kisi ko Warren Buffett kaun hai? Main batati hu, theek hai? He is the investor जो share market पता है share market last time सब पूछ रहे थे कब सिखाओगे तो share market में वो invest करके अभी he is a billionaire not millionaire करोड़पति नहीं he is a billionaire and do you know कब उन्होंने start किया था
when he was 11 years old, मतलब हम लोग से भी young थे वो, तो अभी उन्होंने $38 से start किया था, ठीक है? So what he says, investing is process of laying out money now to receive more money in the future. मतलब कि अभी आपके पास पैसा है, आपने एक अच्छी जगह पे invest कर दिया, क्यों किया? With the view कि आप और पैसा फ्यूचर में आपको मिले, यू रिसीव मोर मनी इन द फ्यूचर, सो दैट इज व्हाट इन्वेस्टिंग इज. बट वेयर कैन वी इन्वेस्ट? डज एनीवन नो वेयर डू वी इन्वेस्ट? वेयर कैन वी इन्वेस्ट? अगर आपको नहीं पता है तो फटाफट जाओ मम्मी डैडी को पूछो कि कहाँ पे इन्वेस्ट कर सकते हैं, आपने कहाँ पे इन्वेस्ट किया है, पहले कभी कहीं पे इन्वेस्ट किया था, फटाफट उनको पूछो कि कहाँ पे इन्वेस्ट कर सकते हैं एंड पुट इट इन द चैट बॉक्स. ओके, वेयर कैन वी इन्वेस्ट? इन म्यूचुअल फंड्स. Oh my god, amazing. And share market, SIP. Oh, SIP pata hai aapko? Very nice. And other than that, okay, can I request Jigisha, Shweta, Alda, whoever, all the kids, Sara, whoever, if it's possible, just go and ask your father or your mother. Where do they invest their money? And just tell us in the chat box. Invest in shares. Who said that? Arya. Okay. So Arya's parents invest in shares. Okay. Others, if you don't know, then ask what you want. I'm giving you 2 minutes. कोई भाई नहीं आराम से. हम लोग मुझे आपके पास इन्वेस्टमेंट ऑप्शंस चाहिए. कहाँ और कहाँ? म्यूचुअल फंड हो गया, शेयर मार्केट हो गया, SIP हो गया. अदर देन दैट और कोई जगह नहीं है जहाँ पे इन्वेस्ट कर सकते हैं. ओके, निमिषा सेज हर पेरेंट्स इन्वेस्ट इन म्यूचुअल फंड. ओके, सारा आप जब बोल रहे हो अपस्टॉक्स से क्या कर आपके मॉम एंड डैड? यू कैन टाइप और यू कैन अनम्यूट एंड टॉक, फील फ्री. Okay, so you can chat, Sara. You can type. So with upstocks, what do you mean? Okay, we'll take 10 more seconds. Okay, Nimisha says, your parents invest in property. Okay. Great. Amazing. Land. Bhuvi says her parents invest in land and gold. Okay, gold bond. Amazing. So, see, there are so many places, so many options where you can invest your money. Kitne logon ko naya cheez aaj samajh mein aaya? ओके, तो हम लोग ना जितने भी आप लोग ने इन्वेस्टमेंट बोले हैं उसको डिटेल में समझे थोड़ा थोड़ा करके वन बाय वन. ओके, सो लाइक देर आर डिफरेंट टाइप्स ऑफ चॉकलेट. सिर्फ डेरी मिल्क आती है? नहीं, मतलब मिल्क चॉकलेट आती है. चार्मी, कांट हियर यू, सम नेटवर्क इश्यू एट योर एंड. Sorry guys, normally this does not happen, but we are facing some technical issues. We are trying to focus, get this solved. Give me 1 minute again. Um.
The invisible. I'm so sorry, guys. It's okay, Charmi. You just keep, audible? Keep your video off and talk so that you'll be okay. able to. Yeah, okay. Continue. Yeah, fine. So there are different categories of games. वैसे ही अलग अलग categories की investment होती है. Investment में भी categories है. So one is stock market, फिर fixed income, and then others में बहुत सारा आता है gold, property, bonds, वो सब. तो हम लोग one by one एक एक category explore करते हैं, ठीक है? So fixed income. Fixed का मतलब क्या होता है? Fixed का मतलब क्या होता है normally? यार ये तो पता होगा, कम ऑन. फिक्स मतलब क्या? नहीं मैं ट्रांसलेट करके नहीं बोलना है. फिक्स मतलब फिक्स होता है, यस नो, कंफर्म, फिक्स, डिसाइडेड, यस नो. अनम्यूट करके बोला, आई कैन नॉट रीड योर चैट, आई एम वेरी सॉरी. हेलो, यू कैन कंटिन्यू. चल, हेलो, यस. So fixed मतलब confirm. The voice was breaking. Yes, the fixed income means how much we have invest, that much we can get. Okay. So what you are saying is like very close to what I want to say. So fixed income मतलब क्या होता है? कि fixed मतलब guarantee. एंड इनकम मतलब जो हम लोग अर्न करेंगे, तो जो भी हम लोग इन्वेस्ट करते तो रिटर्न में कुछ मिलता है, तो वो जो अमाउंट जो रिटर्न में मिलेगी दैट इज फिक्स कन्फर्म. पहले से ही आपको पता रहेगा कि वो कितना अमाउंट मिलेगा. मतलब फॉर एग्जाम्पल फिक्स डिपॉजिट सबको पता है, एफडी सुना रहेगा आपने, एफडी में इन्वेस्ट करते हैं, फिक्स डिपॉजिट ऐसा सुना रहेगा. तो एफडी मतलब कि सपोज कि आपने पैसा जमा किया, सपोज 10,000 आपने जमा किए पैसे, ठीक है, अभी अर्न किया वो पैसा, आप जाते हो कि अभी मुझे इसको इन्वेस्ट करना है, तो आप बैंक में गए, तो बैंक में जाके आपने बोला कि मुझे ये पैसे फिक्स डिपॉजिट में इन्वेस्ट करने, तो बैंक क्या बोलेगा कि कितने टाइम के लिए करना है, मतलब कि फिक्स टेन्योर. टेन्योर मतलब टाइम. तो इसमें ना टाइम फिक्स होता है. तो अभी सपोज आपने बोला कि 5 साल के लिए मुझे 10,000 इन्वेस्ट करना है, तो बैंक बोली ठीक है चलो आप कर सकते हो. तो आपने बोला रिटर्न में क्या दोगे आप मुझे, कितना रिटर्न मिलेगा, पूछोगे ना. आप पैसे दे रहे हो, आपके अर्न किए हुए इन्वेस्ट कर रहे हो, तो आप पूछोगे रेट ऑफ इंटरेस्ट क्या रहेगा. रेट ऑफ इंटरेस्ट मतलब जो रिटर्न में आपको पैसे मिलेंगे इन्वेस्ट करने पे, वो तो वो इंटरेस्ट कितना होगा. वो जो इंटरेस्ट है वो आप जब इन्वेस्ट करोगे तभी आपको बैंक बता देगी. आपको पहले से ही पता है कि आपको 5 साल के बाद क्या मिलेगा. तो अगर सपोज बैंक ने बोला कि 10% मिलेगा आपको, ठीक है, सो दैट इज रेट ऑफ इंटरेस्ट. आई एम वेरी सॉरी. यस, सो अभी बैंक के पास गए आप, ठीक है, आपने बोला था 5 साल के लिए, आपके पास 10,000 थे, 10,000 दे दिए, तो बैंक ने बोला कि मैं आपको 10% दूंगा. 10,000 का 10% कितना होता है? मैं टेस्ट कम ऑन फटाफट. 10,000 का 10% सॉरी 1,000 हु सेड 100 दैट इज 1% या 1,000. ओके, सो आप अभी 5 साल के बाद आपने जो इन्वेस्ट किया था आप वापस लेने के लिए गए 5 साल के बाद गए, तो आपको बैंक क्या बोलेगा, बैंक क्या देगा आपको, आपने 10,000 जो इन्वेस्ट किया था वो देगा, एंड उसके ऊपर क्या देगा, वो जो आपने कमाया हुआ है, वो जो 10% कमाया है 1,000 रुपीज वो देगा, करेक्ट. सो दैट इज व्हाट फिक्स्ड डिपॉजिट फिक्स्ड इनकम इज, कि जहाँ पे आपको पहले से ही पता है फिक्स्ड इंटरेस्ट फिक्स अमाउंट पता है आपको कि आपको कितना मिलेगा आफ्टर वंस योर इन्वेस्टमेंट इज ओवर, ठीक है. तो आई विल जस्ट सेंड अ पोल, टेल मी One second. Can you see the poll? No. Is it visible? No. It is visible. Okay. Is it visible? उसमें लिखा है कि how much would I get? How much would I receive at the time of maturity? Maturity मतलब once your investment is done, 5 साल हो गए उसके बाद कितना मिलेगा? Will you receive 1,000 rupees? Will you receive 11,000 rupees? Will you receive 10,000 rupees or none of it? What would you receive? One person has answered 11,000. Others, come on, fast, fast, fast. One person says 1,000 rupees.
Okay, I am giving you 10 more seconds. Okay. And amazing. 5 more people are left to vote. Come on, fast, fast, fast. I'm giving you 5 seconds. Okay. So most people are saying ki hum log 11,000 earn karenge, correct? परफेक्ट. क्या देंगे 5 ईयर्स के बाद? बैंक आपको देगी 10,000 रुपीज जो आपने इन्वेस्ट किया था एंड प्लस 1,000 रुपीज जो आपने इंटरेस्ट अर्न किया, करेक्ट? इज माय स्क्रीन विजिबल फिक्स डिपॉजिट का? यस नो? यस चार्मी. अल्टरनेट इन्वेस्टमेंट का स्क्रीन दिख रहा है अभी? स्लाइड. यस. तो एक हो गया फिक्स्ड इनकम, जहां पे आपको आपको पता है कि आपको फिक्स इंटरेस्ट मिलेगा. फिर देयर आर डिफरेंट अपॉर्चुनिटीज. किसी ने बोला था कि गोल्ड में इन्वेस्ट करते, गोल्ड मतलब सोना, मम्मी पहनते हैं, बैंक में हम लोग लॉकर में रखते हैं, वो जो गोल्ड होता है उसमें इन्वेस्ट करते हैं. उसमें कैसे अर्न कर सकते हैं? वो जो गोल्ड का प्राइस है वो चेंज होते रहता है, हमेशा कॉन्स्टेंट नहीं रहता है. तो सपोज आपने आज गोल्ड लिया एंड देन 5 ईयर्स के बाद वो गोल्ड का प्राइस बढ़ जाता है और तभी आप गोल्ड बेचते हो वो रिटर्न, तो उसमें जो डिफरेंस होता है दैट इज व्हाट यू अर्न. फिर प्रॉपर्टी. प्रॉपर्टी सपोज आपके पास खुद का घर है, उसके बाद और एक आपके पास पैसे थे 10 लाख सपोज आपके पास है, तो आपने एक घर और एक ले लिया, ठीक है? और एक घर ले लिया आपने, तो अभी आपने सपोज वो घर में किसी को रेंट पे दे दिया, वो घर रेंट पे दे दिया, तो आपको एवरी मंथ वो रेंट देंगे जो भी रह रहे वहां पे, वो टेनेंट आपको रेंट देंगे एवरी मंथ, तो वो आपका इनकम हो गया. फिर 5 साल के बाद आपको वो घर बेचना है, तो आपने 10 लाख में लिया था, अभी पीपल आर रेडी टू पे यू 12 लाख, तो 2 लाख का प्रॉफिट हो गया आपको. तो प्रॉपर्टी में कैसे इन्वेस्ट कर सकते हैं? कि आपने जो अमाउंट में बाई किया था एंड फिर जो आप अमाउंट में बेच रहे हो उसका जो डिफरेंस है वो, एंड प्लस आप अगर उसको रेंट पे देते हो तो रेंट में जो पैसा आता है दैट इज ऑल्सो योर इनकम. सो यू कैन इन्वेस्ट इन प्रॉपर्टी. फिर बॉन्ड्स होता है. बॉन्ड्स भी सेम लाइक एफडी में. एफडी में कैसे हम लोग का फिक्स इंटरेस्ट पता है, फिक्स टाइम पता है, वैसे ही बॉन्ड्स में आप किसी कंपनी में गए, आपने बोला कि मुझे बॉन्ड खरीदने हैं, तो आपने सपोज 10,000 थे, आपने 10,000 दिए, फिर वो एक आपको पेपर दे गए, कैसा सर्टिफिकेट होता है, वो सर्टिफिकेट देगी उसके अंदर लिखा रहेगा कि इतने टाइम के लिए इन्वेस्ट कर रहे हो आप, सपोज से 10 ईयर्स के लिए इन्वेस्ट कर रहे हो, 10% इंटरेस्ट मिलेगा आपको, इतने टाइम के बाद इतने पैसे मिलेंगे, इतने आपने इन्वेस्ट किया, सब कुछ उसमें लिखा रहता है. तो दैट इज व्हाट बॉन्ड इज. फिर आप 10 ईयर्स के बाद जाओगे एंड यू विल गेट योर अमाउंट बैक. फिर आर्ट एंड एंटिक्स होता है, जैसे कि कुछ ऐसा मोनालिसा की पेंटिंग, वो सब पता है ना, एकदम वास है, एकदम सपोज कोई एकदम एंशियंट वास है, कि काफी लोगों को ना बहुत ऐसा शौक होता है कि ये ऐसे सब चीजों में इन्वेस्ट करे, बाई करे, तो द मोर इट गेट्स ओल्डर उसका प्राइस और बढ़ते जाता है, ठीक है? तो वैसी चीजों में इन्वेस्ट कर सकते हैं. तो देयर आर सो मेनी डिफरेंट इन्वेस्टमेंट अपॉर्चुनिटीज. उसके अलावा मोस्ट पीपल सेड म्यूचुअल फंड. डज एनीवन नो व्हाट इज म्यूचुअल फंड? थोड़ा बहुत आइडिया है कुछ? इफ नहीं तो मैं पूरा बताती हूँ आपको एकदम मस्त से. सो बेसिकली म्यूचुअल फंड मतलब क्या, कि म्यूचुअल फंड इज अ कंपनी दैट पुल्स मनी फ्रॉम मेनी इन्वेस्टर्स and invests the money in securities such as stocks, bonds, etc. बहुत बड़ा स्टेटमेंट हो गया, हम लोग इसको सिंप्लीफाई करते हैं. सपोज कि अभी आर्या का बर्थडे गया, राइट? तो आर्या ने ना बहुत मस्त एकदम पार्टी थ्रो की है, ठीक है? तो उसने सबको इन्वाइट किया है, उसने जिकिशा को इन्वाइट किया, उसने ध्रुवी को इन्वाइट किया, उसने मेरे को इन्वाइट किया, सबको इन्वाइट किया है, ठीक है? अभी इतना अमेजिंग पार्टी है, तो हम लोग ऐसे ही चले जाएंगे? वी नीड टू गिव अ गिफ्ट, करेक्ट? एक गिफ्ट लेके जाना पड़ेगा, पर अभी हम तो छोटे छोटे हैं ना, तो हमको मिलता है पॉकेट मनी, तो हम क्या गिफ्ट लेके उसको, अभी इतना बड़ा पार्टी थ्रो किया तो कुछ अच्छा गिफ्ट देना पड़ेगा. तो अभी मेरे पास 100 रुपीज है, ध्रुवी के पास 200 रुपीज है, किसी और के पास सपोज 50 रुपीज है, तो अभी उसमें क्या ही गिफ्ट आएगा, राइट? तो हम लोग क्या सोचते हैं, क्या करते हैं ऐसी सीन में? तो हम लोग मिस हम एक
इकट्ठा करते हैं मनी और फिर उसका एक गिफ्ट बड़ा सा देते हैं। Karni, are you there? We can see you, Charmi, but you're not audible. मुझे share screen का option मतलब वो clickable नहीं है. I'm trying one second. ओके थैंक यू सो मच सर. हम लोग कहाँ पे थे कोई मुझे याद दिलाएगा? बर्थडे आर्या का बर्थडे हुआ तो ऑल द फ्रेंड्स डिसाइडेड टू सबका पॉकेट मनी से कुछ तो किया. हाँ पॉकेट मनी से हम लोग ने ड्रेस बाय किया ठीक है आर्या के लिए. तो अभी आर्या को एकदम उसके बर्थडे पे गए और ये हम लोग ने गिफ्ट उसको दिया तो आर्या बहुत खुश हो गई यार कितना ब्यूटीफुल ड्रेस है. तो उसने सोचा कि चलो मैं रिटर्न गिफ्ट देती हूँ. तो अभी उसने क्या किया कि उसने जितने जितना रुपया स्पेंड किया था सपोज अभी मैंने 100 रुपीज का गिफ्ट दिया है मतलब 100 रुपीज मैंने कंट्रीब्यूट किया था उसने मेरे को एक चॉकलेट दी. रूबी ने 200 दिया था उसने दो चॉकलेट दी. वैसे उसने सबको चॉकलेट रिटर्न गिफ्ट में दी ठीक है. तो म्यूचुअल फंड इज सेम. उसमें क्या होता है कि सपोज मेरे पास 2000 रुपए है और हम लोग ने कितनी सारी चीजों के बारे में बात की राइट. गोल्ड के बारे में बात की हमने, कैश के बारे में बात की हम लोग ने, स्टॉक्स के बारे में बात की हम लोग ने. Charmi, you went on mute. हेलो वी कैन हियर यू चार्मी. यस तो एक एक्सपर्ट है तो उसने क्या किया कि वो जितने भी पैसे जमा किए हुए उसको मिले उसने वो अलग अलग जगह पे इन्वेस्ट कर दिए. थोड़े उसने स्टॉक्स में कर दिए, थोड़े उसने बॉन्ड्स में कर दिए. ही इज एक्सपर्ट, ही नोज वेयर टू इन्वेस्ट, ही नोज व्हाट इज द राइट प्लेस टू इन्वेस्ट. उसने वो पैसे को डिवाइड करके इन्वेस्ट कर दिया. अभी मैंने 2000 रुपीज दिया है
तो वो 2000 पे मुझे रिटर्न मिलेगा. मैंने अभी किसी ने 5000, गौतम सर ने 5000 इन्वेस्ट किया है, तो गौतम सर को मेरे से ज्यादा रिटर्न मिलेगा. जिसने जितना इन्वेस्ट किया उतना उसको रिटर्न मिलेगा. तो दैट इज हाउ म्यूचुअल फंड वर्क. तो म्यूचुअल फंड क्या करता है, इन्वेस्टर जिसको भी जितना अमाउंट इन्वेस्ट करना है वो सब पैसा पूल किया उसने, एक उसका बंडल बनाया, उसको उसने अलग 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 जगह पे इन्वेस्ट कर दिया. एंड फिर जो रिटर्न मिलता है वो जितना इन्वेस्ट किया उसके ऊपर उतना रिटर्न मिलता है. क्लियर म्यूचुअल फंड क्या है, सबको समझा? यस नो? बहुत सारे टेक्निकल ग्लिचेस के साथ समझा, बट समझा? ओके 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 ठीक है. तो सर प्लीज लाइट चेंज करना, योर स्क्रीन इज नॉट विजिबल. वन सेकंड. My screen? No, मुझे नहीं दिख रहा है. बाकी सबको दिख रहा है? Now it's gone, but before it was visible. Okay. Arya, can you see my screen? Yes, it's very clear. I can see. Yes, sir, it's visible. Okay, fine. One second. ओके तो म्यूचुअल फंड हो गया. नाउ व्हाट इज शेयर मार्केट? शेयर मार्केट सबको बहुत इंटरेस्ट है जानने में. सो डज एनीवन नो, थोड़ा भी आइडिया है क्या होता है शेयर मार्केट? एनीवन नो व्हाट इज शेयर मार्केट? थोड़ा बहुत कुछ पता रहेगा. कंपनीज में इन्वेस्ट करते हैं, सो वी हैव टू बाय अ शेयर सो वी कैन इन्वेस्ट द मनी एंड वी गेट अ लिटिल मोर मनी. It increases okay. day by day. Okay. Anyone else? Want to try? Okay. So, sir, please slide change karna. What are shares ka slide hoga? Okay. So, basically, शेयर मार्केट समझने के लिए, स्टॉक मार्केट समझने के लिए पहले शेयर्स क्या होते हैं वो समझते हैं. ठीक है, सपोज आप एक केक शॉप में गए, ठीक है, वहाँ पे एक केक है बड़ा वाला, और उस वो पूरा केक आपको नहीं चाहिए, यू जस्ट वांट अ पीस ऑफ इट. तो आपने क्या बोला कि इसमें से एक पेस्ट्री मिलेगा मेरे को, तो शॉपकीपर बोलता है श्योर, तो उसने कट करके आपको एक पेस्ट्री दे दी. तो अभी शॉपकीपर बोलेगा कि 70 रुपीज दूँ मुझे पेस्ट्री के रिटर्न में, तो आपने 70 रुपीज दिया, आपका पेस्ट्री वो हो गया. द रेस्ट ऑफ द केक, जो पेस्ट्री के अलावा जो केक है वो आपका है कि नहीं है? यस और नो? इज इट योर? डू यू ओन दैट केक? नो. बट जो पेस्ट्री आपने खरीदी वो आपकी है? यस नो? यू ओन दैट पेस्ट्री? यस. हाउ शेयर मार्केट वर्क. एक बड़ा कंपनी है, सपोज एप्पल, ठीक है, आईफोन वगैरह यूज करते हैं ना आप लोग, तो एप्पल का एक बड़ा कंपनी है. तो अभी वो कंपनी में आपको सपोज ओनर बनना है, यू लव यूजिंग आईफोन, यू लव इट्स प्रोडक्ट, यू लव द एप्पल कंपनी, सो यू वांट टू बिकम ओनर ऑफ दैट कंपनी. कैन यू बिकम ओनर ऑफ दैट कंपनी? यस नो? नो, वी कांट. बट आई बी अ पार्ट, वी कैन बी अ पार्ट ऑफ द कंपनी, बट आई वुड से आई कैन बी द ओनर ऑफ द कंपनी. हाउ? आई विल टेल यू. वो कंपनी को ना अलग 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 शेयर में डिवाइड कर दिया. अगर मुझे वो कंपनी का एक पार्ट लेना है, ठीक है, अभी एप्पल जो कंपनी है दैट इज उसके शेयर्स भी मार्केट में अवेलेबल रहते हैं. तो अगर सपोज वो कंपनी का एक प्राइस है कि सपोज 70 रुपीज का आप एक शेयर ले सकते हो, तो मैं क्या करूंगी कि मैंने एक शेयर 70 रुपीज का बाय कर लिया, वो जो अपस्टॉक्स बोल रहे थे ना, वो इधर होगा कि अपस्टॉक्स के थ्रू आपने सपोज एक शेयर है एप्पल कंपनी है उसका 70 रुपीज का एक शेयर बाय कर लिया, तो वो जो एक शेयर है ना उसकी ओनर मैं हूँ. अगर मैंने बाय किया तो वो एक शेयर पे नाम आ जाएगा कि ये एक शेयर की ओनर चार्मी गांधी. आई कैन बी ओनर ऑफ दैट कंपनी इफ आई इन्वेस्ट इन एप्पल. आई कैन बी पार्ट एंड ओनर ऑफ द कंपनी. ठीक है, तो वैसे ही शेयर मार्केट वर्क करता है. जैसे कि एप्पल है वैसे रिलायंस, देन यू ईट बिस्किट्स वगैरह, उसकी ब्रिटानिया, ऐसे अलग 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 कंपनी के शेयर है बहुत सारे. एंड इफ आई वॉन्ट टू बिकम ओनर ऑफ दैट कंपनी, इफ आई वॉन्ट टू बिकम पार्ट ऑफ दैट कंपनी, आई कैन बाय अ पीस ऑफ इट, अ शेयर ऑफ इट. सपोज मैंने दो शेयर ले लिए, मैंने 140 रुपीज पे किया, तो वो दो शेयर की ओनर मैं हो गई. नाउ कैन वी बिकम ओनर ऑफ द कंपनी? यस नो? डू यू फील नाउ वी कैन बिकम ओनर ऑफ द कंपनी बाय बाइंग शेयर? यस. तो That is what share market is. अब इतना सारा बात कर लिया, एक काम करते हैं सर, प्लीज चेंज द स्लाइड.
नीचे आ जाओ, मेक अ लिस्ट ऑफ 10 टॉप 10 प्रोडक्ट्स। अभी एक गेम खेलेंगे फटाफट, 5 मिनट की छोटी सी गेम। आपको क्या करना है कि आप जो एवरीडे 10 प्रोडक्ट यूज करते हो, एवरीडे जो प्रोडक्ट यूज करते हो, उसकी एक लिस्ट बना के आपको चैट बॉक्स में पोस्ट करनी है, ठीक है? इट कैन बी एनीथिंग। आपको अगर अभी दिमाग में नहीं आ रहा तो फटाफट एक घर में पूरा चक्कर मार के आओ, जो भी चीज आपको दिख रही है उसकी एक लिस्ट बनाओ। सपोज आपने एक बल्ब देखा तो कौन से ब्रांड का बल्ब है वो डाल सकते हो, कोलगेट, अमेजिंग, श्वेता। एंड आई वॉन्ट ऑल द किड्स टू गेट अप फ्रॉम देयर सीट्स, गो आउट इन द हाउस एंड फाइंड आउट एज मेनी एज थिंग्स पॉसिबल इन द नेक्स्ट 2 मिनट्स। Okay, Ozzy is saying Samsung. I want everyone to give me 5 names at least of the things available in your house. Is that a yes? Has everyone gone? Arya, iPhone, okay. Wow. Nimisha, Ponds, Meswak, Vivo. Dell. Arya, you have to name the company, beta. Nimisha, headphone, which company? Samsung. Great. I think you guys got it. Amazing. So, sir, please slide change karna. So, most of the products jo hum log daily use karte hai na, वो सबके शेयर्स अवेलेबल। यू कैन बी द ओनर ऑफ द कंपनी। अभी आप लोग यूज कर रहे हो मतलब आप कस्टमर हो, यू कैन बिकम ओनर एज वेल। मोस्ट जो चीजें हम लोग 90% ऑफ द थिंग जिसका शेयर मार्केट में अवेलेबल होता है, जैसे कि सपोज आप उठे, ठीक है, आप मतलब सो के उठे हो, सबसे पहले क्या करो, किसी ने कोलगेट बोला था, श्वेता मैम ने बोला था कोलगेट, तो आपने मस्त ब्रश किया कोलगेट, तो दैट कंपनी इज लिस्टेड, यू कैन बी द ओनर ऑफ दैट कंपनी, शेयर उससे लिस्टेड रहते हैं। फिर आप बिस्किट खाते हो, मारी गोल्ड बिस्किट सबने खाया रहेगा, करेक्ट? तो ब्रिटानिया कंपनी जो है, आपको कभी भी कोई भी पैकेट लेते हो ना तो एक प्रैक्टिस डालो अभी, डॉम, ओके, हाँ, तो बेसिकली एक प्रैक्टिस डालो, जो भी आप पैकेट यूज कर रहे हो, जो भी ब्रांड यूज कर रहे हो, वो कौन सी कंपनी प्रोड्यूस करती है। तो अभी जो बिस्किट आप खा रहे हो, तो जैसे कि मैरी गोल्ड बिस्किट है, ये सब है, तो वो सब इट इज प्रोड्यूस बाय ब्रिटानिया, उसके भी शेयर है। फिर आप सब स्कूल में बुक यूज करते हो, क्लासमेट का बुक यूज करते हो, राइट? तो वो जो बुक्स है दैट इज प्रोड्यूस बाय आईटीसी, वो जो आईटीसी है कंपनी है वो सेल करती है। देन आप लोग कलर्स यूज करते हो कैमलिन के, आपने देखा रहेगा कैमलिन लिखा हुआ रहेगा टॉप पे, वो जो कलर्स यूज करते हो उसके, या तो उसके भी शेयर है, यू कैन बी ओनर ऑफ दैट कंपनी एज वेल। तो ये सब अलग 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 कंपनीज जो है उसकी शेयर होते हैं। अभी वो शेयर क्यों होते हैं, टाटा सॉल्ट, कोलगेट, टूथपेस्ट, ब्रश, लॉक, सैमसंग फोन, आईबॉल, टैब, क्रॉम्पटन पेन, डाबर, च्यवनप्राश, ओ माय गॉड, वेरी नाइस रूबी, अमेजिंग। तो ये सारे ही शेयर्स जो है, टाटा सॉल्ट, टाटा इज लिस्टेड कंपनी, देन गोदरेज लिखा था, दैट इज ऑल्सो लिस्टेड कंपनी, डाबर लिखा था, दैट इज ऑल्सो लिस्टेड कंपनी। तो अगर आपको ये सब प्रैक्टिस डालनी है तो आपको क्या करना है पता है, आप जो भी प्रोडक्ट यूज करते हो ना उसका सिर्फ लिखो, अगर सपोज आप ब्रिटानिया का प्रोडक्ट यूज करते हो, यू नीड टू राइट ब्रिटानिया शेयर, सिर्फ इतना लिखो। एंड आपको आगे क्या करना है वो हम लोग नेक्स्ट सेशन में समझेंगे, उसके कंटिन्यूएशन में क्या करना है, क्या देखना है आपको। बट जस्ट एक वीक है आपके पास, तो आप जो भी प्रोडक्ट यूज करते हो ना तो उसका सिर्फ पता लगाओ कि वेदर दैट कंपनी शेयर्स आर अवेलेबल और नॉट। वो कैसे पता लगाओगे, आपको लिखना है कोलगेट यूज करो तो कोलगेट शेयर, अगर आपको शेयर प्राइस दिखा रहा है, ऐसा दिखा रहा है कि शेयर लिस्टेड ऐसा कुछ दिखा रहा है, तो आपको पता चलेगा कि वो कंपनी के शेयर मिल सकते हैं हमको, ठीक है? तो यू जस्ट नीड टू मेक अ प्रैक्टिस ऑफ इट। सब लोग करेंगे एक वीक तक,
जस्ट वन वीक या फिर मैं आगे बताऊंगी आपको क्या करना है. अमेजिंग. सर प्लीज स्लाइड चेंज करना. थैंक यू. तो अभी हम लोग इन्वेस्ट कर रहे हैं बिकॉज वी गेट सम रिटर्न. तो इंटरेस्ट मैंने बोला एफडी पे हमको फिक्स इंटरेस्ट मिलता है. वैसे डिविडेंड क्या होता है? डिविडेंड मतलब कि हम लोग कोई कंपनी में इन्वेस्ट कर रहे हैं. सपोज कि मैंने आईटीसी को आईटीसी में इन्वेस्ट किया बिकॉज आई थिंक कि उसका जो प्रोडक्ट है वो बहुत अच्छा है. तो मैंने वो कंपनी की ओनर बन गई, मतलब कि मैंने पैसे दिए. अभी कंपनी वो पैसे का क्या करेगा? कंपनी ने ऐसे बहुत सारे इन्वेस्टर्स हमारे जैसे रहेगा, मैंने भी इन्वेस्ट किया रहेगा, ब्रूबी ने भी इन्वेस्ट किया रहेगा, आर्या ने भी इन्वेस्ट किया रहेगा. तो वो कंपनी क्या करेगी, वो सब पैसों को वो उसके बिजनेस में, मतलब आईटीसी का जो बुक्स वगैरह बनाती है वो सब में उसे इन्वेस्ट, उसमें वो पैसा इन्वेस्ट करेगी, उसको ग्रो करेगी, वो प्रोडक्ट को ग्रो करेगी, वो प्रोडक्ट को सेल करेगी. और जब भी कोई प्रोडक्ट सेल करते तो रिटर्न में क्या मिलता है हमको? सब बिजनेस किस लिए बिजनेस कर रहे हैं? बिकॉज दे वॉन्ट टू अर्न सम प्रॉफिट. प्रॉफिट मतलब क्या? पैसा कमाएंगे. तो अभी सपोज बिजनेस, जो बिजनेस में आपने जो शेयर कंपनी, जो भी कंपनी में आपने इन्वेस्ट किया है, वो कंपनी ने बहुत पैसा कमा लिया, इट अर्नड अ लॉट ऑफ प्रॉफिट. तो वो क्या बोलेगी? बोलेगा कंपनी के 4 महीने ने मुझे पैसा दिया ना, ध्रुवी ने पैसा दिया, मुझे आर्या ने पैसा दिया, आप सबने पैसा दिया, इसके लिए मैं मेरे कंपनी में इन्वेस्ट किया, मेरे कंपनी ग्रो किया, इसके लिए मैं आपको रिटर्न में ना कुछ पैसा दूंगा, रिटर्न में आपको पैसे दूंगा मैं. तो वो जो पैसे रिटर्न में देता है खुशी खुशी, ये कंपलसरी नहीं है, उसको देना है तो दे सकता है, नहीं देना है तो नहीं दे सकता है, पर वो जो रिटर्न में देता है पैसा, दैट इज कॉल्ड डिविडेंड. ठीक है, कुछ कंपनीज देती है, कुछ कंपनी नहीं देती. इंटरेस्ट कैसे फिक्स है कि आपको मिलेगा ही, पर डिविडेंड डिपेंड करता है कि अगर वो कंपनी ने बहुत अच्छा किया तो इट माइट गिव यू अ रिटर्न डिविडेंड इन योर बैंक अकाउंट. फिर कैपिटल अप्रिसिएशन, मतलब कि सपोज आपने एक कंपनी का शेयर, जैसे कि मैंने पेस्ट्री बोला, ठीक है, आपने 70 रुपीज की ली, ठीक है, कोई कंपनी का शेयर जो है वो आपने 70 रुपीज का लिया, फिर वो 2 साल के बाद 100 रुपीज का हो जाता है. अभी वो आपको शेयर बेच देना है, तो आप 70 रुपीज पे बेचोगे कि 100 रुपीज पे बेचोगे? अभी उसका प्राइस 100 रुपीज चल रहा है, तो आप कौन से प्राइस पे बेचोगे वो शेयर को? 70, 100? फटाफट कम ऑन क्विकली अनम्यूट करके बोलो. 100. तो आपने 70 रुपीज में लिया था, आपने 100 रुपीज में बेचा, तो दैट इज कैपिटल अप्रिसिएशन. कैपिटल मतलब क्या? जो अमाउंट आपने इन्वेस्ट किया, 70 रुपीज आपने इन्वेस्ट किया, तो दैट इज द कैपिटल अप्रिसिएशन, मतलब कि बढ़ना. तो वो जो आपने 100 रुपीज इन्वेस्ट किया था वो बढ़ गया, सॉरी 70 रुपीज जो इन्वेस्ट किया था वो बढ़ गया, दैट इज नाउ 100 रुपीज नाउ. तो दैट इज वॉट कैपिटल अप्रिसिएशन इज कॉल्ड. तो कोई कंपनी में आपने इन्वेस्ट किया है, 70 रुपीज में इन्वेस्ट करके 100 रुपीज आपको रिटर्न मिला, तो दैट इज कैपिटल अप्रिसिएशन. क्लियर? इंटरेस्ट क्या है, डिविडेंड क्या है, कैपिटल अप्रिसिएशन क्या है? क्लियर? पक्का? या लेती हूँ क्लियर है कि नहीं. आई एम शेयरिंग अ पोल, मुझे आंसर दो. आई एम गिविंग यू 10 सेकेंड. व्हाट वुड आई रिसीव एज अ रिटर्न ऑन फिक्स डिपॉजिट? क्या मिलेगा मुझे रिटर्न में अगर मैं एफडी में इन्वेस्ट करती हूँ? विल आई रिसीव इंटरेस्ट? विल आई रिसीव डिविडेंड? विल आई रिसीव कैपिटल अप्रिसिएशन? की सब कुछ ऊपर का आपको पोल दिख रहा है? कैन यू सी द पोल? Yes, no. Arya, can you see the poll? Yes. Yes. You can? Okay. Others reply. Someone is saying dividend. Okay. Okay, 7 people have answered, 8 people. Okay, let's see the result now. So, FD में हम लोग को return में interest मिलता है. Most 50% of people are saying हम लोग को interest मिलता है. एंड कुछ कुछ बोल रहा है कि डिविडेंड मिलता है, कैपिटल अप्रिसिएशन मिलता है, एंड कोई कोई बोल रहा है कि ऑल ऑफ द अबव. नाउ मैंने क्या बोला था कि एफडी फिक्स्ड डिपॉजिट में फिक्स अमाउंट आपको फिक्स मिलने वाला है, इंटरेस्ट मिलने वाला है. तो जो 50% लोगों ने बोला है इंटरेस्ट मिलेगा, दे आर करेक्ट. खुद के लिए क्लैप करो. देन नेक्स्ट
जो क्वेश्चन है, व्हाट वुड आई रिसीव एज अ रिटर्न ऑन इन्वेस्टमेंट इन शेयर, तो काफी लोगों ने बोला है डिविडेंड, काफी लोगों ने बोला है इंटरेस्ट, कैपिटल अप्रिसिएशन किसी ने सिलेक्ट नहीं किया, और काफी लोग बोल रहे हैं, मोस्ट पीपल आर सेइंग कैपिटल अप्रिसिएशन प्लस डिविडेंड. तो जो 50% ने बोला कैपिटल अप्रिसिएशन प्लस डिविडेंड, तो उनके लिए क्लैप, वो लोग ने एकदम राइट आंसर दिया है. Why don't we get interest? Because fix नहीं होता है. अगर कंपनी ने प्रॉफिट अर्न किया तो दे कैन गिव यू डिविडेंड. इंटरेस्ट मतलब क्या, कि जिसमें फिक्स आपको पहले से परसेंटेज पता है, डिविडेंड में फिक्स आपको पता नहीं है whether you will get it or not get it. Okay, so what we get when we invest in shares, we get capital appreciation. मतलब आपने जो price पे buy किया उससे अगर वो ऊपर गया तो capital appreciation, नीचे गया तो आपका जो प्रॉफिट, मतलब 70 rupees का अगर सपोज 60 rupees हुआ तो कैपिटल डेप्रिसिएशन मतलब कि लॉस हुआ, एंड प्लस डिविडेंड अगर आपने अच्छी कंपनी में इन्वेस्ट किया, उसने बहुत ज्यादा पैसा कमा लिया तो वो आपको खुशी खुशी रिटर्न में कुछ अमाउंट देगा, दैट इज डिविडेंड. ठीक है, क्लियर अभी एकदम अच्छे से? कभी भी पूछूंगी नेक्स्ट उसमें पूछूंगी तो पता चल याद आएगा, येस नो? अमेजिंग सर, प्लीज चेंज द स्लाइड. रिस्क, ये वर्ड सुना है किसी ने? रिस्क सुना रहेगा ना एवरीडे, डे टू डे लाइफ में. तो व्हाट इज द वन थिंग दैट कम्स इनटू योर माइंड? मैंने और एक पोल डाला है, लाइक क्या क्या आता है आपके दिमाग में सब जब भी रिस्क सुनते हो तो? लॉस, अनसर्टेनिटी, अपॉर्चुनिटी, थ्रिल. ओहो, ओके, वी लॉन्च द पोल. यस, एवरीबॉडी इज आंसरिंग. 8 लोगों ने आंसर दिया है. आई एम वेटिंग फॉर 5 मोर सेकंड एंड ओके, वी विल सी द रिजल्ट. एवरीबॉडी कैन सी द रिजल्ट? सबने क्या सिलेक्ट किया है? विजिबल है? यस, नो? तो मोस्ट पीपल आर सेइंग अनसर्टेनिटी, एंड मेरे को भी यही लगता है. रिस्क मतलब कि चांस है कि प्रॉफिट हो भी एंड ना भी हो. कुछ लोग कह रहे कि अपॉर्चुनिटी दिखता है रिस्क सुन के, और कुछ लोग कह रहे कि थ्रिल लगता है. सो व्हाट रिस्क इज रियली, कि यू डोंट नो व्हाट इज गोइंग टू हैपन. जैसे कि सपोज ये माउस है, ठीक है, उसको बहुत भूख लगी है. किसी का अनम्यूट आएगा, बहुत आवाज आ रहा है. हेलो, ऑडिबल? हेलो, यस यू आर ऑडिबल. ओके ओके ओके, फाइन. तो बेसिकली सपोज ये माउस है, ठीक है, उसको बहुत भूख लगी है, तो उसने देखा कि चीज है वहां पे, बट देयर इज आल्सो ट्रैप, राइट? वो फ्री है कि उसको एकदम स्मार्ट वे से निकलना पड़ेगा चीज, अदरवाइज वो फंस जाएगा. वैसे ही सर, प्लीज चेंज द स्लाइड. सर, हेलो, यस, थैंक यू सर. वैसे ही हम लोग जो डे टू डे चीजें करते हैं उसमें भी रिस्क है ना. हाउ मेनी ऑफ यू वांट टू बिकम बिजनेसमैन और बिजनेस वुमन इन द फ्यूचर? किसको बिजनेस करना है? जस्ट रेज योर हैंड. कितने लोगों को स्विमिंग पसंद है? ओके, कितने लोगों को जॉब करनी है? ये सब में भी तो रिस्क है. हम लोग रास्ते पे चलते हैं उसमें भी रिस्क है ना. हम लोग रास्ते पे चल रहे हैं, अगर गिर गए, लग गया, तो उसमें भी रिस्क है. फिर सपोज आपको स्विमिंग करना है, अगर हम लोग डूब गए तो उसमें भी रिस्क है. अगर बिजनेस करना है हमें, सपोज मेरा बहुत अमेजिंग प्रोडक्ट है पर फिर भी वो नहीं बिक रहा है, तो उसमें भी रिस्क है. अगर मुझे जॉब करनी है, पर कोविड में देखा रहेगा आपने कितने लोगों की जॉब चली गई, राइट? तो उसमें भी रिस्क है कि जॉब चली गई तो क्या, स्विमिंग में मैं डूब गया तो क्या, बिजनेस में प्रोडक्ट नहीं बिके तो क्या, व्हाट इफ मैं रास्ते पे चल रही हूँ तो क्या चलना बंद कर देंगे? रास्ते पे चलेंगे तो गिरने के भी तो चांसेस है, तो हम तो चलना बंद कर देंगे कि चलेंगे, क्या करेंगे? सर प्लीज चेंज द स्लाइड.
ये सब चीजें आपको बिजनेस करना है, दैट इज व्हाट यू लव टू डू. यू लव टू स्विम, यू लव टू, यू वांट टू डू जॉब, यू लव टू डू, यू लव टू रन, जो भी है एक्सरसाइज चीज आपको पसंद है. बट देर इज ऑलवेज रिस्क देर, जो भी डे टू डे चीजें करते हैं उसमें. तो हम लोग क्या वो करना चीज बंद कर देंगे? व्हाट टू डू, डज एनीवन नो व्हाट इज द सोल्यूशन? कुछ तो होगा ना सर. प्लीज चेंज द स्लाइड. I've changed the slide. नीचे और. ओके, थैंक यू. सो वी कैन नॉट अवॉइड रिस्क, बट वी कैन मिनिमाइज इट. मतलब चलना बंद नहीं कर देंगे हम लोग स्विम करना बंद नहीं कर देंगे, बट वी कैन मेक श्योर कि हम लोग फ्लोटर पहन के स्विमिंग करें. अभी कोविड आया तो उसमें हम लोग ने थोड़ी ना, हम लोग हमारे फ्रेंड से दूर भाग रहे हैं. बट वॉट वी डू, वी यूज सैनिटाइजर, वी यूज मास्क. हम लोग ये जूम पे कर रहे हैं मीटिंग, हम लोग एक रूम में मिलके नहीं कर रहे. क्यों? क्योंकि हम लोग सेफली सीख भी सके और डिस्टेंस भी मेंटेन कर रहे हैं. करेक्ट. अगर आप रास्ते पे चल रहे हो तो आप ध्यान रखो रोड क्रॉस के टाइम कि सब आप आजू बाजू देख रहे हो. तो वॉट वी कैन डू, वी कैन मिनिमाइज द रिस्क. जो चीजें करनी है वो तो करेगी, बट विद प्रोटेक्शन हम लोग करें, समझ के करें, देख के करें. तो precautions. Yes, we can take precautions. So, in investing also there is a risk कि आपने जो invest किया है, suppose आप एक company में invest किया, so that 70 rupees can become 50 rupees. वो वहाँ पे भी risk है, but we can minimize this risk. How can we minimize this risk? Sir, please change the slide. Diversification. I will tell you a story. Suppose एक आदमी था, ठीक है, एंड उसको एक शॉप से दूसरी शॉप पे एग्स लेके जाना था. तो उसने एक बास्केट में सारे एग्स भरे और वो चल के जा रहा था, एंड फिर रास्ते में एक पत्थर आया और उसका पैर अटका और वो गिर गया. और क्या हुआ कि सारे के सारे एग्स फूट गए. फिर वो दूसरी शॉप पे गया विथ एम्प्टी बास्केट की, यार मेरे तो सारे एग्स फूट गए, मैं गिर गया था. तो उसने इतना चिल्लाया, उसको किसी को क्या जरूरत थी इतना सारा एग्स एक ही टोकरी में भर के लाने के लिए. यू कुड हैव टेक और टेकन अलग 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 टोकरी, तीन चार टोकरी में थोड़े थोड़े एग्स भर के लाता, तो शायद एक गिरती टोकरी तो बाकी तो एग्स बच जाते. तो सेम वे डाइवर्सिफिकेशन इज अ टेक्निक दैट रिड्यूसेस रिस्क बाय अलोकेटिंग इन्वेस्टमेंट अक्रॉस वेरियस फाइनेंशियल इंस्ट्रूमेंट्स एंड कैटेगरीज. मतलब कि हम लोग ने बहुत सारी कैटेगरी के बारे में बात की. वी टॉक्ड अबाउट गोल्ड, वी टॉक्ड अबाउट बॉन्ड, वी टॉक्ड अबाउट एफडी, वी टॉक्ड अबाउट शेयर मार्केट. तो ऐसा जरूरी नहीं है कि आप एक ही जगह पे इन्वेस्ट करो. अगर मैं सारा पैसा मेरा शेयर मार्केट में सपोज इन्वेस्ट करती हूँ एंड इफ दैट डजंट वर्क आउट तो देयर इज अ चांस कि मेरा लॉस होगा. पर अगर मैंने वो पैसे को डिवाइड कर दिया, अलग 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 जगह पे इन्वेस्ट किया, तो सपोज एक चीज मेरी वर्क नहीं कर रही है, एक इन्वेस्टमेंट वर्क नहीं कर रहा है और बाकी तो करेगा ना वर्क. तो वॉट वी कैन डू, वी कैन मिनिमाइज रिस्क. वी शुड नॉट इन्वेस्ट ओनली इन वन प्लेस, वी कैन डाइवर्सिफाइड, वी कैन इन्वेस्ट इन डिफरेंट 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 कैटेगरीज ऑफ इट. हम लोग ने जितनी भी कैटेगरीज की बात की उसमें थोड़ा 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 करके पैसा हम लोग इन्वेस्ट कर सकते हैं, डाइवर्सिफाई कर सकते हैं. एंड वन मोर रूल इज कि आप जहाँ पे इन्वेस्ट कर रहे हो उसका आपको पूरा नॉलेज होना चाहिए. ऐसे भी इन्वेस्ट नहीं कर सकते, हमको पूरा उसका स्टडी करना है, पढ़ना है कि वेयर वी आर इन्वेस्टिंग. सो दैट इज डाइवर्सिफिकेशन. ओके, कैन वी मिनिमाइज रिस्क? यस नो. इन्वेस्टिंग में भी रिस्क है पर कैन वी मिनिमाइज इट एंड इन्वेस्ट सेफली? यस नो. परफेक्ट. सो लेट्स प्ले वन मोर गेम, लास्ट गेम. ठीक है, अभी आपने मेरे को इतने सारे गोल्स बोले. किसी को मेकअप आर्टिस्ट बनना था, किसी को किसी ने मुझे बोला था कि स्टडी के लिए बाहर जाने, मेरे को जैसा कि गिटार खरीदना है. तो हम सबके जो भी गोल्स है उसको अचीव करने के लिए आप एक इन्वेस्टमेंट प्लान बनाओ कि आप कहाँ कहाँ पे इन्वेस्ट करोगे, कैसे करोगे, कितना इन्वेस्ट करोगे. एक अच्छा सा एक प्लान बनाओ एंड आई एम गिविंग यू 5 मिनट्स. 12:05 है, 12:10 तक आप मुझे एक अच्छा सा प्लान बना के चैट बॉक्स में डालो. ओके, आई एम गिविंग यू 5 मिनट्स. आपके जो भी गोल्स बोले उसको अचीव करने के लिए आप क्या करोगे, यू नीड टू टेल मी. Try whatever comes to your mind. It's okay. Don't worry about making mistakes. The idea is कि हमने आपको आज जो भी principles सिखाए हैं वो आप उनको कैसे apply करते हो ये हमको समझे, इसीलिए we are asking you to do this exercise. Yes. First, imagine what is your goal.
it is probably buying something in the next 1 year or 2 years. If it is buying something, then do you know the current price of that item? And if you want to buy it, how much money are you going to invest? You can take help of your parents. You can ask them questions if you are confused. Two minutes up, 3 minutes to go. Two shares of PS Tire, one share of Hindustan Unilever, two shares of Toyota. Wow. You already have the first plan. Okay. Amazing. Basically, you love auto industry. Bike wagera pasand hai. Samajh gaya mujhe mujhe saman. जैसे ही आपका रेडी हो जाता है प्लान हैंड रेज कर दो या फिर चैट में डाल दो फटाफट. ठीक है, एक मिनट बचा है आपके पास. कम ऑन फास्ट. ध्रुवी, आर्या, जिगीशा पाटिल, निमिषा, कम ऑन फास्ट. 1 मिनट लेफ्ट. Time's up. Okay. Dhruvi says, oh, I have to get 1,000 rupees for future goal. I will invest as below. Mutual fund 500, gold 200, share 200, fixed deposit 100. Amazing. Arya, come on, share your plan. Time up ho gaya, Arya, fatafat. Come on. Nimisha, what's your plan? Nimisha says,
one share Bajaj Finance, one share Reliance, one share ITC. Oh, amazing. आपको तो शेयर के नाम पता है. I'm glad to know that. Urjit knows the name of the company. Nimisha knows name of the company. Wow. Charmi, are you there? So till Charmi is coming back, thank you so much. It was lovely participation from everyone. Nimisha, Bhuvi, Urjit, thank you so much. All of you are fantastic. And I hope you learned a lot of things today. Did you like it? You can say yes in the chat box. Yes. If you liked it and if you like what Charmi Didi has done for you, just put yes. We loved the session in the chat box. Thank you, Urjit. Thank you so much. It was a lot of encouragement. Okay. So some words for your parents if they are listening to us. Thank you so much for patiently letting your children be a part of this session. This was an attempt of Money Matters for helping your kids to know a lot about money and to take proper decisions about money in the future. We believe very strongly that... Charmi, can you just go on mute for a minute? Yeah. Okay, thank you so much. Okay, I've missed the session, joined late. Okay, I'll send you the PPT, TR, don't worry about it. I'll just make my closing statement so you know. Thank you, Bhuvi, great. So to all the parents, देखो मेरे को आपको सबको यही कहना है that you know what our aim is that you know typically if you like a flower you know you will pluck it but if you love a flower you will really nurture that flower you will nurture many plants so that you have many flowers in the future and that's exactly the kind of relationship we want your kids to have with money. We want them to nurture the thought of what money is. And for that, aapka bhi bahut zyada role hai. I mean, you've played the first important step. You've made them participate in this wonderful session that we did for the kids. We will try and get more advanced sessions for the kids. I just have a small request to make. Please involve them in a lot of activities that you do. Let's say shopping. Please take them to shopping. For shopping together. Ask them why we should buy a particular thing. Involve them in the decision-making process. Trust me, I was amazed to see so many kids knew so many names of so many stocks and so many companies. So many concepts which were difficult for me to understand when I was a child. I was very happy to see them giving answers and being a part of this session. I know sometimes some concepts can be very boring, but I am telling you all the kids jo bhi aaj seminar mein the were all fantastic and they had fantastic participation. We will definitely get more such informative webinars in the future for the children. Meenal, mi tumcha email store karto hai. Don't worry, I will send you the presentation. Charmi, if there is something that you want to add, you can please add. So most people said C8 mein invest karege, Bajaj mein invest karege. Sab shares ke baare mein baat kar rahe the. Do you all want to learn more about shares? Share market kaise hota hai? Shares kya hota hai? Aur detail mein janna hai? How many of you want to learn more about shares?
Yes. Arya says yes. Shweta says yes. Okay. So what we will do, हम लोग next जो Sunday एकदम basic of stock market, जो हम लोग ने shares आज तो बस ऐसा touch किया, एकदम detail में जाएंगे. We will learn about share market, how to invest, how to select a company, how companies come to the share market, उसके shares कैसे आते, सब कुछ एकदम detail में, एकदम fun way में सीखेंगे. ठीक है? You all will join me next Sunday, same time, 11 AM. सब लोग आएंगे. तब तक आपके लिए सिर्फ एक होमवर्क है, जो भी प्रोडक्ट यूज कर रहे हो उसको गूगल पे सर्च करना है, वेदर दैट शेयर इज लिस्टेड और नॉट, वेदर दैट शेयर इज अवेलेबल और नॉट, कैन यू बिकम द ओनर ऑफ दैट कंपनी और नॉट, यू नीड टू सी दैट. आपको बस ये एक होमवर्क है. ठीक है? अमेजिंग. ओके, तो सी यू ऑल नेक्स्ट संडे. हम लोग इक्विटी शेयर के बारे में और डिटेल में बात करेंगे. ठीक है? डन. सी यू. थैंक यू. हैव अ ग्रेट संडे. टेक केयर. बाय नाउ.